एक समय की बात है। एक हरे भरे बगीचे में एक पुराना विशाल पेड़ था। उस पेड़ की जड़ों के नीचे एक छोटा सा छेद था जिसमें रहती थी एक मेहनती चींटी। उसका नाम था सीधी चींटी। वो दिन भर मेहनत करके अनाज इकट्ठा करती और अपने परिवार को खुशी खुशी खिलाती। वो बहुत सीधी, सच्ची और अच्छे स्वभाव वाली थी। उसी बगीचे की दीवार पर रहती थी एक छिपकली। वो बेहद चालाक, आलसी और शैतान स्वभाव की थी। दूसरों को बेवकूफ बनाकर मजा लेना उसे बहुत पसंद था। धीरे धीरे दोनों की मुलाकात होने लगी। छिपकली अक्सर चींटी को देखती और उसकी मेहनत की तारीफ करती। चींटी भी उसे अपना दोस्त समझने लगी। दोनों साथ में समय बिताने लगी। चींटी छिपकली को अपना विश्वास करने लगी। एक दिन छिपकली के मन में शैतानी ख्याल आया। उसने सोचा कि इस सीधी साधी चींटी को बेवकूफ बनाकर मजा लिया जाए। अगले दिन छिपकली चींटी के पास गई और उसे अपने घर भोजन का निमंत्रण दे दिया। चींटी बिना कुछ सोचे खुशी खुशी मान गई। दूसरे दिन चींटी समय पर छिपकली के घर पहुंची। छिपकली ने जानबूझकर एक चौड़ी और चपटी थाली में स्वादिष्ट मिठाई रखी थी। चींटी बहुत छोटी थी। वो थाली तक पहुंच ही नहीं पा रही थी। वो बार बार कोशिश करती लेकिन कुछ खा नहीं पाती। छिपकली ऊपर बैठकर अपनी लंबी जीभ से सारी मिठाई आराम से खा रही थी और मन ही मन चींटी का मजाक उड़ा रही थी। बेचारी चींटी भूखी और अपमानित होकर अपने घर लौट आई। उस रात वो बहुत दुखी रही। अगले दिन चींटी ने फैसला किया कि वो छिपकली को उसकी करनी का जवाब जरूर देगी। वो छिपकली के पास गई और उसे अपने घर भोजन पर बुला लिया। छिपकली लालच में तुरंत मान गई। दूसरे दिन जब छिपकली चींटी के घर पहुंची तो चींटी ने उसके लिए एक लंबी और संकरी सुराही में स्वादिष्ट भोजन रखा था। सुराही का मुंह इतना छोटा था कि सिर्फ चींटी ही आसानी से अंदर घुसकर खा सकती थी। छिपकली अपनी बड़ी देह के कारण सुराही में मुंह डाल ही नहीं पा रही थी। वो बार बार कोशिश करती लेकिन कुछ खा नहीं पाती। वहीं चींटी आसानी से सुराही के अंदर घुसकर भोजन कर रही थी। छिपकली को अब अपनी गलती का एहसास हुआ। वो शर्मिंदा हो गई। उसने महसूस किया कि उसने चींटी के साथ जो किया था उसी का बदला उसे मिल रहा है। अंत में छिपकली भूखी और शर्मिंदा होकर वहां से चली गई। दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि किसी को छोटा या कमजोर समझकर उसका अपमान करना या मजाक उड़ाना बहुत गलत है। जैसा हम दूसरों के साथ करते